हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू पीआईबी 24/7। मैं हूं मनीष मिश्रा एंड इन दिस सेशन वी विल डिस्कस फाइव मोर क्वेश्चंस फ्रॉम द पीआईबी न्यूज। सो लेट्स बिगिन विद द सेशन गाइस। सो इन टुडे सेशन वी विल डिस्कस अबाउट प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज दैट वॉज लॉन्च्ड बाय मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस एंड दिस पैकेज विल प्रोवाइड बेनिफिट्स टू वेरियस सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी एंड दिस विल हेल्प टू फाइट अगेंस्ट द मिनेस ऑफ कोविड-19। कोविड-19 के अगेंस्ट फाइट करने के लिए वेरियस सेक्शंस को फायदा पहुंचाते हुए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज वॉज लॉन्च्ड बाय मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस एंड दिस प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज वॉज लॉन्च्ड अंडर प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। दिस योजना वॉज लॉन्च इन द ईयर 2016। दिस वॉज बेसिकली एन इनकम डिक्लेरेशन स्कीम, राइट? एंड दिस पैकेज हैज बीन अनाउंस्ड फॉर वेरियस सेक्शंस। लेट अस डिस्कस अबाउट ईच सेक्शन। So for health workers, an insurance cover of rupees 50 lakh per health worker fighting COVID-19 is to be provided, and approximately 22 lakh health workers would be covered under this insurance scheme. And all government health centers, wellness centers, and hospitals of centers of state would be covered under this insurance scheme. Now for vulnerable families, under Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana, 80 crore poor people will get double of their current entitlement over the next 3 months, and additional grain included 5 kg wheat or rice for each and 1 kg of preferred pulses for per family. और ये जो additional दिया जा रहा है ये बिल्कुल free of cost होगा अगले 3 महीने के लिए, alright? Now under Ujjwala scheme, free gas cylinders would be provided to 8 crore poor families for the next 3 months, and under Jan Dhan Yojana, 20.40 crores Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana women account holders will get rupees 500 per month for the next 3 months, and there is an increase in Manrega workers wage to rupees 202 a day from rupees 182 to benefit 13.62 crore families. Manrega ke jo workers hai unke wages ko badha ke 182 se 202 kar diya gaya hai. And for organized sectors workers, those wage earners who are below rupees 15,000 per month in businesses having less than 100 workers will get 24% of their monthly wages into their PF accounts for the next 3 months. And for EPF account holders, they can avail non-refundable advance of 75% of the amount or 3 months of the wages, whichever is lower, from their accounts. And for those senior citizens who are 60 years, who are above 60 years of age, widows and divyang and ex gratia of rupees 1000 to 3 crore poor senior citizens, poor widows and poor disabled is to be provided. And for farmers under PM Kisan Yojana, the first installment of rupees 2000 has been paid in the first week of April under PM Kisan Yojana to benefit 8.7 crore farmers. And for construction workers, around 3.5 crore registered workers will be assisted by Buildings and Construction Workers Welfare Fund. इस फंड के अंतर्गत लगभग 3.5 करोड़ रजिस्टर्ड वर्कर्स को असिस्ट किया जाएगा. एंड अंडर दीनदयाल उपाध्याय नेशनल रूरल मिशन स्कीम, वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स लिमिट ऑफ कोलेट्रल फ्री लोन अमाउंट वुड बी इंक्रीज फ्रॉम ₹10 lakh टू 20 lakh. वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के लिए जो कोलेट्रल फ्री लोन अमाउंट था उसको बढ़ा के 10 लाख से 20 लाख कर दिया गया है, ओके? एंड अंडर डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड, दिस फंड विल बी यूज्ड फॉर मेडिकल हेल्प लाइक टेस्टिंग, ट्रीटिंग, स्क्रीनिंग, प्रिवेंटिंग मेजर्स रिलेटेड टू कोविड-19। सो गाइस, दिस वाज अबाउट द प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज. नाउ लेट अस मूव ऑन टू प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना. सो दिस योजना वॉज अ रिटेलर्ड इनकम डिक्लेरेशन स्कीम विद अ ब्लैक मनी डिक्लेरेशन ऑप्शन फ्रॉम December 17, 2016 टू March 31, 2017, एंड द मनी मोबिलाइज फ्रॉम PMGKY इनकम डिक्लेरेशन स्कीम विल बी यूटिलाइज टू फाइनेंस द वेलफेयर प्रोग्राम फॉर द पुअर विच इज कॉल्ड इन द सेम नेम, दैट इज प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना. जो PMGKY इनकम डिक्लेरेशन स्कीम थी उसमें से जो भी पैसा आना था, that is to be utilized to finance the welfare program for the poor, जिसको same naam se jana gaya, that is Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana. And jo undisclosed income ke declarant hai, that need to pay 30% tax, 10% penalty and 33% PM Garib Kalyan cess, all of which add up to around
50%, अराउंड 50% का उनको अनडिस्क्लोज्ड इनकम का पे करना था प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना इनकम डिक्लेरेशन स्कीम के अंडर। नाउ गाइस, डोंट कंफ्यूज सेस विद टैक्स। सेस जो होता है दैट इज टैक्स ऑन टैक्स, ऑलराइट, टैक्स ऑन टैक्स। नाउ लेट अस से कि आपका जो टैक्सेबल इनकम है दैट इज रुपीज 100 एंड देर इज अ टैक्स ऑफ 30%। ओके, नाउ व्हाट विल बी योर टैक्स? टैक्स विल बी व्हाट? रुपीज 30। नाउ लेट अस से देर इज अ पीएम गरीब कल्याण सेस ऑफ 2%। सो दिस 2% विल बी अप्लाइड नॉट ऑन दिस रुपीज 100 विच इज योर टैक्सेबल इनकम, दिस विल बी अप्लाइड ऑन व्हाट? द टैक्स। ओके, जो कि 30 रुपीज आपका जो टैक्स है उसके ऊपर ये सेस लगेगा 2% का। सो जो पीएम गरीब कल्याण सेस हो जाएगा दैट विल बी रुपीज 0.6। ओके, सो डोंट कंफ्यूज सेस विद नॉर्मल टैक्स। ओके, नाउ गाइस दिस वाज ऑल अबाउट द प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज एंड द योजना। नाउ लेट अस मूव ऑन टू द क्वेश्चंस। सो देयर इज अ पैसेज और उसमें कुछ फिलअप्स हैं, हमें इस पैसेज को पढ़ना है और जो भी हमने पैकेज और योजना के बारे में पढ़ा है उसकी हेल्प करके हमें इन फिलअप्स को फिल करना है, ऑलराइट। सो एनी हेल्थ प्रोफेशनल हु व्हाइल ट्रीटिंग COVID-19 पेशेंट्स मीट विद सम एक्सीडेंट देन ही और शी वुड बी कॉम्पनसेटेड विद एन अमाउंट ऑफ रुपीज डैश अंडर द स्कीम। देर आर अराउंड 3 crore एज्ड विडोज एंड पीपल इन दिव्यांग कैटेगरी हु आर वल्नरेबल ड्यू टू इकोनॉमिक डिसरप्शन कॉज्ड बाय COVID-19। गवर्नमेंट विल गिव देम डैश टू टाइड ओवर डिफिकल्टीज ड्यूरिंग द नेक्स्ट 3 months। अंडर डैश एवरी पुअर वुड बी प्रोवाइडेड डबल ऑफ देयर करंट एंटाइटलमेंट ऑफ ग्रेन ओवर नेक्स्ट 3 months। एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड रेगुलेशंस विल बी अमेंडेड टू इंक्लूड पेंडेमिक एज द रीजन टू अलाउ नॉन रिफंडेबल एडवांस ऑफ डैश ऑफ द अमाउंट और 3 months ऑफ द वेजेस विच एवर इज लोअर फ्रॉम देयर अकाउंट्स। सो फॉर द फर्स्ट गैप, एनी हेल्थ प्रोफेशनल हु व्हाइल ट्रीटिंग COVID-19 पेशेंट्स meet with some accident, then he or she would be compensated with an amount of rupees 50 lakh. So, under an insurance scheme, they will be provided rupees 50 lakh. Okay. Now, for gap 2, there are around 3 crore aged widows and people in the Divyang category who are vulnerable due to economic disruption caused by COVID-19 and government will give them rupees 1000. They will be provided rupees 1000 under PM Garib Kalyan package. Now what about gap 3? Under dash, every poor would be provided double of their current entitlement of grain over next 3 months. So this has been done under PM Garib Kalyan Ann Yojana. Pradhan Mantri Garib Kalyan Ann Yojana ke antargat, jo bhi poor families hai, unki jo current entitlement hai, usko double kar diya jayega agle 3 mahine ke liye, bilkul free of cost. Now question number 4 is, employees provident fund regulations will be amended to include pandemic as the reason to allow non-refundable advance of dash of the amount, which means 75% of the amount, 75% of the amount or 3 months of the wages, whichever is lower. So the correct answer guys is 75%. Okay guys, so I hope आपको PM गरीब कल्याण योजना और PM गरीब कल्याण पैकेज से related questions और जो भी concept वगैरह थे सब कुछ clear है। इससे ज्यादा आपके पेपर में नहीं पूछा जाएगा, सो आप इतना भी कर लेंगे तो दैट वुड बी इनफ, ऑलराइट। सो नाउ देयर इज वन मोर क्वेश्चन अबाउट सेंट्रल संस्कृत यूनिवर्सिटीज बिल 2020 दैट वाज पास्ड बाय द पार्लियामेंट इन द अपर हाउस दैट इज राज्यसभा इन मार्च 2020। दिस बिल हैज अ प्रोविजन टू कन्वर्ट 3 संस्कृत संस्थान इनटू सेंट्रल संस्कृत यूनिवर्सिटीज व्हिच अमंग द फॉलोइंग इज नॉट वन ऑफ इट। सो गाइस, दिस बिल हैज बीन पास्ड बाय द पार्लियामेंट after it was passed by Rajya Sabha on 16 March 2020 and this bill will give boost to postgraduate, doctoral and postdoctoral education and research in the field of Sanskrit and Shastraic education. Shastr Shiksha aur Sanskrit ke Sanskrit ko badhava dene ke liye postgraduate, doctoral aur postdoctoral education research ko badhava milega after this bill and this bill will convert 3 संस्कृत संस्थान इनटू सेंट्रल संस्कृत यूनिवर्सिटी। इस बिल के बाद 3 संस्कृत संस्थानों को सेंट्रल संस्कृत यूनिवर्सिटी में कन्वर्ट किया जाएगा और ये संस्थान कौन से हैं? राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान न्यू दिल्ली, श्री लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ न्यू दिल्ली एंड राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ इन तिरुपति। एंड दीज यूनिवर्सिटीज विल हैव मोर अपॉर्चुनिटीज टू स्प्रेड द नॉलेज ऑफ संस्कृत नॉलेज नॉट इन इंडिया एज वेल एज इन द वर्ल्ड in a better way. So we have to identify the संस्थान जो कि इसमें नहीं है।
राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान न्यू दिल्ली ये है, श्री लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ न्यू दिल्ली दिस इज ऑल्सो देयर, एंड राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ तिरुपति दिस इज ऑल्सो देयर. सो द करेक्ट आंसर गाइज इज राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान अहमदाबाद. सो गाइज द करेक्ट आंसर इज डी राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान अहमदाबाद. ओके सो दैट्स इट गाइज फॉर टुडे सेशन. आई होप यू लाइक इट. फॉर मोर अपडेट्स डू सब्सक्राइब आवर चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में. गुड बाय, टेक केयर, गॉड ब्लेस, एंड कीप वॉचिंग PIB 24/7 मंडे टू फ्राइडे at 8 AM only on anujjindal.in.